बलिया में कुछ दिनों से आसमान में बादल छाने व हवा चलने से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत तो मिली है, लेकिन हवा के साथ बादल भी लोगों को ललचाकर निकल जा रहे हैं। इस बीच छिटपुट बारिश तो हुई थी जिसमें लोगों को निराशा ही हाथ लगी, कभी छाँव तो कभी धूप के बीच पिछले दिनों दिन बुरा निकल गया। कभी पछुआ तो कभी पूर्वा की हवा की वजह से उमस लोगों को पूरी तरह से परेशान कर दिया। इधर 3 दिनों से आसमान में बादल तो घुमड़ रहे हैं लेकिन बारिश नहीं हुई। इससे किसानों को काफ़ी परेशानी हो रही है। वह समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिर वह करे तो क्या करें। धान की बिहन पूरी तरह से तैयार हो गई है, उसकी रोपाई का समय अब आ गया है। ऐसे में अच्छी बारिश की आवश्यकता है। बारिश होने के आसार अभी नज़र नहीं आ रहे हैं। ऐसे में वह नलकूप से खेतों में पानी भर भर के सिंचाई का कार्य शुरू कर दिए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि बारिश नहीं होने से खेतों की जोताई नहीं हो पा रही है। इससे परेशानी और बढ़ जा रही है। मौसम वैज्ञानिकों की भविष्यवाणी भी फेल होती जा रही है। किसानों को आस है कि शायद मानसून आ गई है, एक झमाझम बारिश हो जाए जिससे उनके खेती बाड़ी का काम शुरू हो जाए।